તો નમસ્કાર ખેડૂત મિત્રો કેમ છો બધા મજામાં છે હું આશા રાખું છું વિડીયોમાં વાત કરીશું આપણે ડુંગળીના બજાર ભાવ અત્યારે હું એક શાંત જગ્યામાં બેઠો છું મતલબમાં ઝાડવાની કેવું એટલે પણ જરૂરી છે કે આપણે જેટલા ખેડૂત મિત્રો વિડીયો જોવો છે ઉનાળો ન હોય પેલા આપણે આપણે હેડામાંથી ઝાડવા કાપી નાખીએ છીએ વધારે કંઈ કહેતો નથી પણ આ કપાય નહીં એટલા માટે હું થોડુંક કહું છું કેમ કે જો અત્યારે હું આ બેઠો છું એક મંદિર છે અને વૃક્ષ છે તો હું બેસી શકું છું અત્યારે આપણે અગિયાર વાગે એટલે તડકો એટલો પડે છે ઝાડવાની સંખ્યા વધારે તો તડકો આપણને લાગે નહીં એવું મારું કેવું છે પણ વધારે કાંઈ કહેતો નથી આગળ પછી ડુંગળીના ભાવ છે આઝાદપુર મંડી છે દિલ્હીના કેવા બજાર ભાવ રહ્યા છે આજના વિડીયોમાં વાત કરીશું અને આવી રીતે રોજ વિડીયો તો કોમેન્ટ સારી લખજો એટલે તમને ખબર પડે તમે કોઈ પણ એરિયામાંથી ભાવ જોતા હોય ભાવ એટલે કોઈ બી કિસી બી મંડી છે આપ દેખ રહે તો મેં બંને રીતની કોશિશ કરું કે આપકો જલ્દી સમય પર સે મેં એસા કોશિશ કરું કે આપણે સાડા દસ છે પહેલાં આપકો ये वीडियो मिल जाए क्योंकि थोड़ा अभी दो दिन से मैं थोड़ा पर्सनल काम के हिसाब से वीडियो बनाने में थोड़ा लेट हो जाता है मेरे पास डिटेल आ जाते हैं लेकिन मेरे पास समय नहीं होता है इसलिए क्योंकि थोड़ा इसमें हिंदी भी बोलूँगा क्योंकि ये मैं जो बाजार भाव बोल रहा हूँ वो हर राज्य से फार्मर देख रहा होगा इसलिए तो आगे हम बात करेंगे जो गाड़ी आई है मतलब कि नासिक का कितना माल आया है और दूसरे राज्य से देख रहे तो उसका कितना माल आया है मोवा का कितना माल है कि सागर का कितना माल है राजस्थान का कितना माल आया है वो हम बात करेंगे मतलब पिछले दो दिन से हम लगातार देख रहे हैं तो तीन दिन पहले जो आवक थी और उसमें और आज में देखे तो आवक कम है तो उस हिसाब से देख रहा है थोड़ा भाव में थोड़े दिन में शायद एक दो रुपये का फर्क पड़ेगा मतलब दाम बढ़ेगा ऐसा देख रहे है। कोई लंबा मतलब पचास साठ रुपये का सुधर होगा ऐसा तो मुझे नहीं लग रहा है ये मेरा एनालिस है उसमें मैं मेरे हिसाब से एनालिस करूँगा और वो आपने देखा है पूरे मैंने जनवरी से स्टार्ट किया था फेब्रुवरी मार्च तक मैंने जैसा बोला था वैसा ही हुआ है तो उस पर आप बोल रहे हैं इसी तरह इस पर मैं जो वीडियो भी बना है। उस पर आपको मेरे पर विश्वास और ट्रस्ट रखना पड़ेगा तभी तो आपको सही लगेगा तो अब हम आगे बात करेंगे कहाँ से कितना माल है आज का तारीख है इक्कीस तारीख है शुक्रवार है वार 2025 मार्च महीना चल रहा है तो बात करते हैं नासिक की कितनी गाड़ी आई है चार गाड़ी आई है कल तीन गाड़ी थी मतलब एक गाड़ी का साथ में दोनों का भी बोलूँगा कल और आज कितना हुआ है फ़र्क कल में आज में गाड़ी का फर्क है वो मैं लास्ट में आपको बताऊँगा और दूसरा नासी के बाद जो आता है पुणे पुणे की अट्ठाईस गाड़ी है तो कल पुणे की गाड़ी थी साढ़े त्रीस और आज अट्ठाईस है कल थ्री सेवन थी आज टू एट है मतलब नाइन नौ गाड़ी का फर्क है उसके बाद आगे हम फिर से वीडियो में बात करेंगे आगे तो राजकोट जो राजकोट है यानी गोंडल भी आप मानते राजकोट के साथ गोंडल ये दोनों एक साथ मान सकते हैं आप उसमें एक दो गाड़ी आ रही है गोल्डन सेट से और दूसरा वीडियो में आगे हम बात करेंगे राजकोट के बाद आता है मध्य प्रदेश एम बोलते हैं एम पी भी कितनी गाड़ी आई है बिकने के लिए तो एम की जो गाड़ी है वो तीन गाड़ी है कल भी तीन थी आज भी तीन है और तो कैंपी का तो जो हो रहा है वो इतना ही है सबसे ज्यादा माल आ रहा है तो अभी पुणे और नासिक मतलब ज्यादा पुणे का माल आ रहा है उसकी कभी चालीस गाड़ी होती थी कभी पचास तो आज उसकी गाड़ी आपने देखी मतलब कम आई है जो पहले मोवा की हमारे एरिया की गाड़ी जैसे तीस पैंतीस इतनी जाती थी वो अभी वो पुणे का सबसे ज़्यादा वाले है और उसके बाद आता है राजस्थान राजस्थान की इक्कीस गाड़ी आई है और कल उसकी गाड़ी थी सोलह तो उसका पाँच गाड़ी बड़ा है आज कल और आज मिला तो ऐसा फर्क है और मोवा का आज कोई भी गाड़ी नहीं है दिखा रहा है तो वीडियो में आगे बात करेंगे हम मोवा की गाड़ी आज कम आई है मार्केट में जो दिल्ली आज़ादपुर मार्केट है वहाँ पर और उसके हिसाब से हम आगे बात करेंगे कैसे रेट है मतलब नासिक का रेट क्या चल रहा है मोवा का रेट क्या है वो आगे हम वीडियो में बात करेंगे तो आगे हम देखेंगे आज कितनी गाड़ी आई है मतलब जो कल गाड़ी कितनी थी और आज कितनी है आज फिफ्टी सेवन गाड़ी है और कल थी एक्सठ गाड़ी आई थी बिकने के लिए तो कल टोटल गाड़ी थी एक सौ दो वन हंड्रेड टू और आज गाड़ी है नाइन्टी थ्री हम उसको नाइन्टी थ्री यानी त्राणु बोलते हैं गुजराती में और आप हिंदी में बोल रहा हो इसलिए कि आप सभी जगह से वीडियो देख रहे हैं दूसरे राज्य से इसलिए तो आज का रेट क्या है वो हम थोड़ा बात कर लेते हैं अब तो हम शुरुआत करते हैं नासिक से तो नासिक का प्याज आता है उसका बीस किलो का क्या रेट है तो फोर हंड्रेड से लेकर फोर हंड्रेड फोर्टी यानी चार सौ से लेकर चार सौ चालीस तक नासिक का प्याज का भाव है आज का जो दिल्ली के बाज़ार है वहाँ पर और उसके बाद पुणे का बात करते हैं तो उसका भी फोर हंड्रेड और फोर्टी फिफ्ट यानी 400 से लेकर साढ़े चार तक का रेट है दिल्ली का दिल्ली के मार्केट में पुणे वाला तो राजकोट की गाड़ी है उसका साढ़े तीन से लेकर तीन तक का रेट है और उसके बाद मध्य प्रदेश यानी एम पी एम पी की तीन आई थी उसका रेट है मतलब आज उसका रेट हुआ है साढ़े तीन सौ से लेकर चार सौ तक ये मैं जो बता रहा हूँ वो ये बीस किलो का रेट है और आपके मार्केट में और उस मार्केट में फर्क दोनों में फ़र्क रहेगा क्योंकि वो जहाँ से दूसरे लोग जहाँ से ले रहे उसका खर्चा लगेगा ऐसा है ये दिल्ली का रेट है और उसके बाद राजस्थान का प्याज है राजस्थान का प्याज का भाव है 260 से लेकर 340 तक मैंने राजस्थान का भी बता दिया है अब आया है मोवा तो मोवा का रेट आज गाड़ी तो नहीं आई है लेकिन उसका रेट कितना है मतलब तो गाड़ी तो नहीं है तो फिर रेट तो बताना भी ज़रूरी है कितना रेट चल रहा है तो मोवा का रेट है तीन से लेकर तीन तक मतलब थ्री हंड्रेड से लेकर थ्री एट थ्री हंड्रेड एटीन वो का प्याज का रेट है और आगे एक सागर करकर मार्केट है वो शायद राजस्थान का आता है राजस्थान के एरिया में आता है सागर करके मतलब हम यहाँ का मोआ बोलते हैं गोंडल है ऐसा तो उसका रेट है तीन सौ तीस से लेकर तीन सौ पचास तक तीन सौ तीस से लेकर साढ़े तीन सौ तक का प्याज है उसका रेट है जो मैंने बोला वो तो ये सभी मैंने बाजार दे दिए है और ऐसे मैं हर दिन वीडियो देता रहूँगा तो आपको अच्छा लग रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना और आगे मैंने वीडियो में आपको बताया था वृक्ष कितना ज़रूरी है वृक्ष है इसलिए मैं अभी खड़ा हूँ जहाँ बैठा हु वो बीच तो मैं वीडियो बनाने के लिए कभी कभी अलग अलग स्थल पर जाऊँगा क्योंकि तो आपके थोड़ा समझ में आए इसलिए तो जिस किसी भी फार्मर हो कोई भी फार्मर हो मतलब मित्रों मित्र आप गुजराती भाषा में बात कर स કે વૃક્ષ કાપવાનો નથી સોમસ આવે ત્યારે વૃક્ષ વાવવા જરૂરી છે તો વૃક્ષ વાવેલા હશે તો અત્યારે આપણે કોઈ પણ મોલ કરશું ને લુ ઓછી લાગે અત્યારે જોશું ગરમીની હિસાબે રોગ જીવત પણ વધારે આવે છે તો રોગ વધારે આવે તો આપણે દવા પણ વધારે નાખવી પડે છે તો ચોમાસું આવે ત્યારે બધા કિલોમીટર ખાસ વરવું વૃક્ષ વાવવાનું રાખજો અત્યારે કાંઈ વધારે કહેતો નથી કેમકે થોડોક પ્રશ્નલી કામની હિસાબે કાલે આપણે સારો અને એક મસ્તીનો વિડીયો કાલે આપશું કાલે મળશું નેક્સ્ટ વિડીયો સાથે બજાર ભાવની માહિતી સાથે